अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप सब खैर खैरियत से हो। मैं आज आया हूँ टायर कॉम्प्लेक्स के पास। ये टायर कॉम्प्लेक्स के पास आप देख सकते हो पानी थोड़ा कम है। अभी मैं आगे जाऊँगा सुल्तानाबाद के पास। आप सुल्तानाबाद में देख सकते हो बहुत ज़्यादा पानी जमा हुआ। आप वीडियो एंड तक देखना। शुक्रिया।